बरसात का मौसम था और जोर से बारिशें हो रही थीं। लड़की प्रेग्नेंट गाय को घास खिला रही थी। तभी गाय के पेट में दर्द उठने लगता है। तभी भागकर लड़की जाती है और गांव वालों को बुलाकर ले आती है। फिर लड़की गाय के पेट को सहलाती है और उसकी खूब सेवा करती है। बहुत रात हो जाती है तभी सभी गांव वाले अपने अपने घर चले जाते हैं, लेकिन लड़की गाय के पास पूरी रात बैठी रहती है और उसके पेट को सहलाती है। दिन निकलता है तो देखती है कि उसके पास एक नन्हा बछड़ा खड़ा है। लड़की खुशी से बछड़े को गले लगा लेती है। सभी गांव वालों को बुलाकर उन्हें खूब सारा खाना खिला